हमें हल्के खांसी, जुखाम या नज़ले में कभी भी दवाई नहीं लेनी चाहिए। आप सोच रहे होंगे कि ये इंसान खुद डॉक्टर है और हमें दवाई लेने से मना कर रहा है। ज़रूरी नहीं है। अगर आपको हल्का बुखार देखने को मिल रहा है, हल्की खांसी देखने को मिल रही है, तो आपको कोई बीमारी ही है। जैसे बॉर्डर पे जो हमारे फौजी होते हैं, हमारे देश की रक्षा करते हैं, वैसे ही हमारी बॉडी के अंदर इम्यून सिस्टम होता है। इम्यून सिस्टम में सेल्स होते हैं, बी लिम्फोसाइट्स, टी लिम्फोसाइट्स, हेल्पर टी सेल्स। इनका काम क्या होता है? इनका काम होता है हमारे शरीर को कोई बाहर से कोई परजीवी है, कोई कीटाणु है, उससे हमारे शरीर की रक्षा करना। जब भी हमारा शरीर किसी भी ऐसे कीटाणु के संपर्क में आता है तो हमें बुखार देखने को मिलता है। वो क्यों होता है? क्योंकि हमारी बॉडी अपना टेम्परेचर बढ़ाती है ताकि जो कीटाणु हमारे अंदर प्रवेश करने की कोशिश कर रहा है वो वहीं ख़त्म हो जाए। तो एक बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म है जो सहायता करता है हमें बीमारियों से बचाने के लिए। तो जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं, अगर कभी भी आपको एक दिन या